गरीब से अमीर बनना सीखो। अगर आप इस वीडियो पे आए हैं दोस्तों तो आपको बहुत ही ज्यादा दिमाग मिलने वाला है अमीर बनने का। दोस्तों ये आदमी एक टाइम पे बहुत ही ज्यादा गरीब होता है, उसके बाद में मिट्टी का काम करता है। मिट्टी का काम करते करते ये आदमी बहुत ही ज्यादा अमीर बन जाता है। आज इसके पास में दोस्तों कोई भी ऐसी कार नहीं है जो उसके पास में ना हो। महंगे से महंगे घर है, महंगे से महंगी कारें हैं। एक टाइम पे दोस्तों ये आदमी बहुत ज्यादा गरीब था और मिट्टी के बर्तन बनाने चालू करता है। उसके बाद में दोस्तों इसका कुछ ऐसा बदला है उसे देखने से पहले। बाप सबकी जगह ले सकता है लेकिन एक बाप की जगह कोई भी नहीं ले सकता है। तो आज उस प्यारे पापा के लिए सिर्फ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी जरूर से कमेंट कर दें। दोस्तों यकीन मानिए अगर आपको भी दोस्तों गरीब से अमीर बनना है तो इस भाई की वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपको दोस्तों बहुत ज्यादा मोटिवेट मिलेगा। भाई की दोस्तों कला के लिए एक लाइक तो बनता है।